तो हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आ चुके हैं एक नई वीडियो लेके। तो आज हम लोग इसमें करेंगे अनबॉक्सिंग एक स्ट्रेटनर का, जो होता है गर्ल्स के लिए और बॉयज़ के लिए अपने बाल इधर आ जाते हैं। तो ये देखिए, ये स्ट्रेटनर है इसका कंपनी का। ये वैसे मैं एक दो बार यूज़ कर चुका हूँ। चलिए देखते हैं। ये इसमें लॉक भी होता है यहाँ पे, इसको हम लोग खोल सकते हैं। यहाँ पे पीछे इसको पुश करके आ गया, इसको पीछे ही खोल लिया। तो ये देखिए, इसमें अंदर की तरफ बटन भी होते हैं यहाँ पे, ये इस टाइप की। ये देखिए, वैसे इसकी बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। थैंक यू।